अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। अगर आप भी 2026 में एक बिल्कुल न्यू सुजुकी आल्टो घर लाना चाहते हैं लेकिन एक ही दफ़ा लाखों रुपए देना आपके लिए मुश्किल है। जैसा कि आपको पता है आजकल महंगाई के दौर में इतने ज़्यादा पैसे एक टाइम पे अरेंज करना हर बंदे के लिए पॉसिबल नहीं होता। तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज हम लोग बात करने वाले हैं सुजुकी आल्टो किस तरह आप लोग ईजी मंथली इंस्टॉलमेंट पर हासिल कर सकते हैं। और आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा कि किस तरह आप लोग कम से कम 10,000 रुपये मंथली इंस्टॉलमेंट देकर भी सुजुकी आल्टो और कम से कम डाउन पेमेंट देकर अपने नाम करवा सकते हैं और अपनी फैमिली या अपने कारोबार के लिए इस गाड़ी को परचेज कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जो है ना वो प्रोसीजर बताऊंगा किस तरह आप लोगों ने अप्लाई करना है, कहाँ से आप लोगों ने गाड़ी बाय करनी है, ये सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो में बैंक से आपको आल्टो फाइनेंस करवाने का प्रोसीजर क्या होता है, आपने कितनी डाउन पेमेंट देनी है, किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है, किस तरह अप्रूवल मिलती है और कैसे आप लोग ले सकते हैं। और उसके अलावा आपको एंड में एक सीक्रेट चीज़ें भी बताऊंगा जिसके थ्रू आप लोग कम से कम डाउन पेमेंट के थ्रू भी गाड़ी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो लिए आपने वीडियो को बिल्कुल एंड तक ज़रूर देखना है क्योंकि आखिर में आपको कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट टिप्स भी शेयर करूंगा जो बहुत से लोग इग्नोर कर देते हैं और बाद में उन्हें लाखों रुपए का जो है ना वो नुकसान उठाना पड़ता है। तो सबसे पहले तो अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आप वीडियो को लाइक कर लें और हमारे चैनल पाक ऑटोमोबाइल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी मैं वीडियो लगाऊं गाड़ियों से रिलेटेड उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं सुजुकी आल्टो पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ी है। हैशबैक कार की कैटेगरी में है। इससे इसकी सबसे बड़ी जो इसकी वजह है सेलिंग की, इसका बजट फ्रेंडली होना, मेंटेनेंस का सस्ता होना और आउटस्टैंडिंग फ्यूल एवरेज। अगर आप लोग रोज़ ऑफिस जाते हैं, फैमिली यूज़ के लिए गाड़ी लेना चाहते हैं या पहली राइड हेलिंग के लिए इकोनॉमिकल ऑप्शन ढूंढ रहे हैं, तो आल्टो आज भी एक सबसे बेहतरीन ऑप्शन है क्योंकि ये लोकल असेंबल्ड गाड़ी है। और सबसे जो ख़ास बात इस गाड़ी की है, फ्यूल एवरेज की बात करें तो आपको ड्राइविंग स्टाइल और रोड कंडीशन के मुताबिक सिटी में तकरीबन 18 से 22 किलोमीटर पर लीटर और लॉन्ग रूट पर ये 24 से 27 किलोमीटर पर लीटर तक एवरेज देखने को मिल सकती है। इसी वजह से बहुत से लोग मैरान, कल्टस और पुरानी 1000 सीसी कार्स को बेचकर आल्टो की तरफ आ रहे हैं। अब फीचर्स की बात करें तो जो लेटेस्ट मॉडल इनका 2026 आया, इसमें मॉडर्न डिज़ाइन, 7 कंफर्टेबल इंटीरियर, डिजिटल मीटर, एसी, पावर स्टीयरिंग, अच्छी विजिबिलिटी और कॉम्पैक्ट साइज मिलता है जिसकी वजह से क्राउडेड एरिया में पार्किंग करना भी ईजी हो जाता है। अगर आप VXR या AGS वेरिएंट लेते हैं तो आपको और भी बेहतर ड्राइविंग एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। ऑटोमेटिक AGS ट्रांसमिशन उन लोगों के लिए बहुत कन्वीनियंट है जो रोज़ हैवी ट्रैफिक में ड्राइव करते हैं। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की जिसके लिए आप वीडियो को वॉच कर रहे हैं दोस्तों, मेज़ान बैंक और इसके अलावा आप लोग किस तरह बाकी बैंक से इस गाड़ी को अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर बात की जाए बैंक मेज़ान बैंक कार इजारा के ज़रिए आप सुजुकी आल्टो को फाइनेंस करवा सकते हैं। इस स्कीम में फाइनेंसिंग इस्लामिक प्रिंसिपल के मुताबिक की जाती है। बैंक आपको कंडीशन के मुताबिक एक इनिशियल सिक्योरिटी डिपॉजिट करवानी होती है जिसे आप लोग डाउन पेमेंट कहते हैं और बाकी अमाउंट आप लोग मंथली इंस्टॉलमेंट में अदा कर सकते हैं। अक्सर फाइनेंसिंग पीरियड एक से जो टन्योर होता है वो 1 से लेकर 5 साल तक चूज़ किया जा सकता है। जितना लंबा टन्योर होगा उतनी आपकी मंथली इंस्टॉलमेंट कम हो सकती है, लेकिन टोटेबल पे में अमाउंट ज़्यादा हो सकती है। अब सवाल यह है कि मेज़ान बैंक से अप्लाई कैसे करें। प्रोसीजर बिल्कुल सिंपल है। सबसे पहले आप लोगों का अपना जो अकाउंट है वो मेज़ान बैंक में होना चाहिए। उसके बाद आप इनकी इनकम और रीपेमेंट कैपेसिटी आपके मेज़ान बैंक वाले चेक कर सकते हैं कि आपके पास इतनी आपकी आमदनी है कि आप जो इंस्टॉलमेंट बनती है वो आप लोग पे कर सकते हैं या नहीं कर सकते। अगर सब कुछ ठीक हो तो अप्रूवल कंप्लीट जो प्रोसेस है वो फास्ट हो जाता है। गाड़ी बुकिंग और डिलीवरी का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। अब डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आम तौर पर आपका वैलिड CNIC, रीसेंट फोटोग्राफ्स, सैलरी स्लिप या इनकम प्रूफ, बैंक स्टेटमेंट और एड्रेस वेरिफिकेशन की ज़रूरत होती है। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो इनकम के मुताबिक एडिशनल डॉक्यूमेंट्स भी मैनेज होते हैं। उसके अलावा आप लोग डिफरेंट बैंक पाकिस्तान में जैसे UBL भी है, न्यू सुजुकी आल्टो के लिए ऑटो फाइनेंसिंग ऑफर करता है। इसमें भी एप्लीकेंट की इनकम, क्रेडिट हिस्ट्री और बैंक की पॉलिसी को देखते हुए फाइनेंसिंग अप्रूव की जाती है। तो अगर आप लोगों की मंथली इनकम स्टेबल है और आपका रीपेमेंट रिकॉर्ड अच्छा है तो अप्रूवल के जो चांसेस है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो जाते हैं। अगर मैं आपको एग्जांपल दूँ, आप एक आल्टो VXR बाय कर सकते हैं जिसकी कीमत तकरीबन 34 लाख रुपए के आसपास है। तो आपको तकरीबन 10 से 12 लाख डाउन पेमेंट करनी होगी
15 टू 20% तक आपने डाउन पेमेंट करनी होती है और जो आपकी मंथली इंस्टॉलमेंट बनती है वो 60 से 65,000 के दरमियान बनती है और आपके टेन्योर के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये दोस्तों जो चीज़ें हैं ये एग्जैक्ट जो है ना वो फिक्स नहीं होती। गाड़ी की करंट प्राइस, फाइनेंसिंग पीरियड, बैंक के मार्कअप और एप्लीकेंट की प्रोफाइल के मुताबिक चेंज होती रहती हैं। इसलिए किसी भी बैंक में अप्लाई करने से पहले लेटेस्ट क्वोटेशन ज़रूर हासिल करें ताकि आपको फाइनल फिगर्स का पता चल सके। तो एक तो चीज़ ये है कि आपकी क्रेडिट हिस्ट्री अच्छी होनी चाहिए। आपने पहले कहीं से लोन लिया है तो वो आपने टाइम पे किया हो। और एक इम्पॉर्टेंट बात, अगर आप लोगों को अब जो मेन चीज़ बताता हूँ कि किस तरह आप लोग 10,000 मंथली इंस्टॉलमेंट या कम से कम डाउन पेमेंट करके अपने लिए गाड़ी बाय कर सकते हैं। तो बेसिकली पाकिस्तान के जो बड़े एरियाज़ हैं जैसे लाहौर है, कराची है और उसके अलावा इस्लामाबाद, मुल्तान वगैरह, जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा शोरूम्स हैं। बाकी गुजरांवाला लाइक काफ़ी बड़े जो सिटीज़ होती हैं उनमें जहाँ पे गाड़ियों के शोरूम होते हैं, वहाँ पर कुछ लोकल शोरूम्स आपको इंस्टॉलमेंट पर गाड़ी देते हैं और आप उनके साथ डील बनाते हैं। आप उनको डाउन पेमेंट करते हैं और उसके बाद आप उनको बकाया जो पेमेंट है वो किस्तों में देते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको बेनिफिट ये मिलता है कि आप लोग यूज़ आल्टो पुरानी गाड़ियाँ भी इंस्टॉलमेंट पर ले सकते हैं, फाइनेंस करवा सकते हैं। उनके साथ आप लोग डील करते हैं और जो रिमेनिंग पेमेंट होती है वो आप उनको मंथली बेस पे करते हैं। अगर आप उनको डाउन पेमेंट थोड़ी ज़्यादा कर देते हैं तो जो मंथली इंस्टॉलमेंट है वो आपकी थोड़ी कम बनती है। अगर डाउन पेमेंट आप कम करते हैं तो मंथली इंस्टॉलमेंट फिर आपकी ज़्यादा बनती है। इसमें आपको ज़्यादा वेरिफिकेशन की ज़रूरत भी नहीं होती। और लेकिन एक चीज़ आपने हमेशा ख्याल रखनी है कि जब भी आप बैंक के अलावा किसी थर्ड पार्टी शोरूम से गाड़ी इंस्टॉलमेंट पर ले रहे हैं तो अच्छी तरह आपने छानबीन करनी है। अपने एरिया का जो सबसे ट्रस्टेड शोरूम है उसका आपने पता करना है ताकि आपके साथ बाद में किसी किस्म का जो है ना वो फ्रॉड वगैरह ना हो या स्कैम ना हो डॉक्यूमेंट्स को लेके या किसी भी चीज़ को लेकर। तो ये चीज़ आपने माइंड में लाजमी रखनी है। लेकिन सबसे सेफेस्ट वे है वो आपका है बैंक। और उसके बाद शोरूम पे भी आप जा सकते हैं। बहुत से शोरूम अच्छा काम कर रहे होते हैं तो उनसे भी आप लोग बाय कर सकते हैं। लेकिन वही चीज़ है कि फिर आपने जो वेरिफिकेशन है वो अपने तौर पे कंप्लीट करनी है और अच्छे से छानबीन करके आप लोग डील कर सकते हैं और अपने लिए गाड़ी बना सकते हैं। तो ये चीज़ें थोड़ा बहुत आपने माइंड में रखनी होती हैं। बकाया फिर आप लोग इस तरह अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई का तरीका भी बहुत ईजी होता है। तो आप लोग ईज़िली जो है ना वो अप्लाई करके गाड़ी डिलीवर करवा सकते हैं। लेकिन अगर आप बैंक के थ्रू जाते हैं वहाँ पर आपको डाउन पेमेंट ज़्यादा करनी पड़ती है क्योंकि नई गाड़ियाँ ज़्यादातर बैंक आपको जो है ना वो फाइनेंस कर रहे होते हैं। तो वहाँ पर ज़ाहिर सी बात है फिर न्यू की प्राइस के हिसाब से फिर ऊपर उन्होंने इंटरेस्ट रेट लगाते हैं। तो वो सारी चीज़ें मैनेज करके आपका एक फ़ाइनल आपको फिगर मिलता है कि इतनी आपने डाउन पेमेंट करनी है, इतनी आपने मंथली इंस्टॉलमेंट करनी है। तो वो एक चीज़ होती है। बकाया आप लोग शोरूम को भी चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास पैसे कम हैं, आप यूज़ आल्टो लेना चाहते हैं तो आप उनके साथ भी डील कर सकते हैं। तो बकाया अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप लोगों को चैनल पे और वीडियोज़ इस तरह की देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।